वेलकम बैक दोस्तों, सभी दोस्तों को हमारा नमस्कार। दोस्तों, इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं, अगर आप कॉमेडी वीडियो या तो एक्शन मूवी बनाते हैं तो इसके लिए आपको चाहिए 2-3 एप्लीकेशन, जैसे कि साउंड मिक्सिंग के लिए अगर आपको घूंसा मारने की आवाज़ चाहिए या तो चाटा मारने की आवाज़ चाहिए तो इसके लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। मैं बताने वाला हूँ आपको कैसे प्राप्त होगा और कहाँ आप पाएंगे। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे क्या है दोस्तों, आपको 2 एप्लीकेशन चाहिए इसके लिए। जो एक है स्लैप साउंड, तो इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूं। दोस्तों देखिए, यहाँ पे स्लैप साउंड दिया गया है। दोस्तों इसमें आप चाटा मारने की आवाज़ डाल सकते हैं, जो काफ़ी अच्छा है। तो देखिए, जैसे इसको ओपन करेंगे तो इस तरह से इसमें कुछ इसके इंटरफेस आते हैं, बट यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा जो है तो साउंड क्वालिटी मिक्सिंग करने के लिए मिल जाता है दोस्तों। तो देखिए, यह एप्लीकेशन अभी ओपन हो रहा है। देखिए, जैसे इसको क्लिक करेंगे तो गो टू साउंड पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हैंड पे टच करेंगे और ये वॉल्यूम कम ज़्यादा करेंगे तो साउंड आपको सुनाई देगा दोस्तों, जैसे कि आप सुन पा रहे होंगे दोस्तों। और इसके बाद अगर आपको चाहिए घूंसा मारने का तो ये देखिए पंच साउंड है दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओपन होगा। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टच करके देख सकते हैं कि इसमें कौन सा साउंड है। तो ये काफ़ी अच्छा है, इसमें काफ़ी अच्छे साउंड मिक्सिंग कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।